बताने जा रहा हूँ। जिस किसी को भी खांसी है, बच्चों को, बड़ों को, महिलाओं को, बुजुर्गों को, यह दवा जो है प्रयोग करने से 3 से 4 दिन में खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। बहुत ही अच्छी दवा है, कंपनी भी बहुत अच्छी है। दवा है टूसिफिन, सिरप फॉर्म में। इसे 1-1 चम्मच 3 बार देना है। इसके सेवन से खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। आप एक बार यूज करके देखें, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा।